और हम लाए हैं अश्वगंधा, ये देखिए एकदम ओरिजिनल है। तो ये है 90 रुपये में 20 गोली। इसे खाएंगे तो आपके अंदर घोड़े जैसी शक्ति आएगी। ये है जिम वालों की पहली पसंद। अगर इसे खाएंगे तो आपको एक दिन में मिलेगा एक गोली से 80 ग्राम प्रोटीन। अगर आप एक दिन में 2 गोली खा ले रहे हैं तो आपको मिलेगा 160 ग्राम प्रोटीन। आपको किसी प्रोटीन पाउडर की ज़रूरत नहीं है। तो इसे खाइए और बॉडी